हम हमेशा ये चाहते हैं कि काश हमारे पास एक बटन होता और हम वो बटन दबाएं और सामने सब कुछ हाजिर। कभी आपने सुना है कि आप कुछ खाने के लिए ऑर्डर करें और एक ट्रेन आपकी हर फरमाइश पूरी करे? जी हाँ, एक ट्रेन जो आपकी हर फरमाइश पूरी करेगा। आखिर है क्या ये ट्रेन? चलिए आपको मैं ले चलती हूँ मेरे साथ वो ट्रेन दिखाने। सो कम विद मी। Hello everyone, this is Lipika here and welcome back to my channel. बात कर रही थी एंड वेलकम टू दिस रेसिपीज ट्रेन रेस्टोरेंट। And this train restaurant is located 4th floor, Mayur Heights, GS Road, opposite Soham Emporium. ट्रेन रेस्टोरेंट के अंदर चलते हैं। एक ट्रेन आएगी आपकी फूड सर्व करने एंड यू विल हैव योर डिलीशियस मील विथ योर फैमिली। This train restaurant opens at 10:30 AM and closes at 11 PM. यहाँ पे आपको इंडियन, चाइनीज़, कॉन्टिनेंटल ये तीनों ही मिल जाएंगे। और हाँ, यहाँ से आप ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं।
सुभाष जी। सुभाष जी प्लीज़ आपके रेस्टोरेंट के बारे में हम कुछ जानना चाहते हैं, यहाँ की फूड सर्विसेज कैसे हैं, और जहाँ तक मैंने देखा यहाँ बुफे सिस्टम भी लगा हुआ है, तो उसके बारे में कुछ। पहले तो मैं बताना चाहता हूँ हमारे यहाँ जो क्यूजिन मिलता है, इंडियन, चाइनीज़, तंदूर, कोरियन, वियतनाम, सब खाना मिलेगा आपको। और हमारे पास 2 ऑप्शन है, जैसे कि आपका एक बुफे है, एक अला कार्ट है। जैसे कि आप आए हैं, अभी आपको बुफे अच्छा नहीं लग रहा है, मेरे को अला कार्ट खाना है, इंडिविजुअली अलग अलग से लेना है, तो दोनों ऑप्शन हमारे पास है। तो आप अगर आपको इच्छा है बुफे खाने में, तो आप बुफे भी ले सकते हो। इंडिविजुअली आपका पर पर्सन आपका 499 प्लस 5% GST आएगा, और आपका बिलो 12 किड्स जो है उनका 349 प्लस 5% GST आएगा। तो इसीलिए हमने दोनों ऑप्शन रखा है कि कोई हमारे पास आए तो सेटिस्फाई हो जाए, बस वही रीज़न है। So thank you for being with us, and please come once and visit Train Restaurant, and believe me, this is a nice restaurant with beautiful scenery. अगर मेरे वीडियोस आपको